Dear students, welcome all of you in the chapter number 8. Today we are going to study the chapter number 8, and the name of the chapter is Introduction to Trigonometry. Trigonometry तो सभी को बहुत interesting लगती है, पता है? शुरू शुरू में थोड़ी tough लगती है, और जब अपने को इसको समझ में आ जाती है तो बहुत इजी लगती है। चलिए आ जाइए, लेट अस स्टार्ट, ओपन द बुक एंड बी रेडी। सो इन पर्टिकुलर राइट एंगल्स, जो ट्रिग्नोमेट्री है वो पर्टिकुलरली राइट एंगल्स पे ही काम करती है। ओके, एग्जांपल दिया है, सपोज स्टूडेंट्स ऑफ ए स्कूल विजिटिंग कुतुब मीनार, a child, this student is looking the Qutub Minar from this side and he want to find out the height of the Qutub Minar. Is it possible? Merely looking at the Qutub Minar and finding the angle between this, can we find the height of the Qutub Minar? Yes, we can with the help of trigonometry. Second example, a girl is sitting here and looking at this flower pot placed at the stair of a temple. She want to find out the distance or the width of the river. Is it possible? Abhi next chapter mein hum bahut sare question karenge na, real mein karenge. Third example, there is a balloon A, there is a balloon B, and balloon A is moving towards some distance, है ना? वो some distance पे move कर रहा है. तो can we find out the distance moved by the balloon? This all we can do with the help of trigonometry. Okay, so what is trigonometry now? Trigonometry, the word comes driven from the Greek word trigon and metron, and this is called trigonometry. That is the relationship between the sides of the sides and angle of a triangle. It was earlier known in Egypt and Babylon. These days we are using this in engineering and physical science based on the trigonometrical concepts. Some ratio of the sides of the right angle with respect of its acute angle. Right angle triangle है, तो remaining angle तो acute angle होगा, okay? तो trigonometry जो है, हम अभी सारा discussion acute angles पे ही रहेगा, the angles which measures between 0 and 90. Anybody, can you tell me what is the acute angle which you have already studied in your class 9th, 8th? Angle, the total angle or angle below 90 degrees called acute angle. Okay, abhi complementary angle bhi aane wala isi chapter mein. Suppose this is angle A and suppose this is angle B. So angle B and E are complement, angle A and B are complementary because the total sum is 90 degree. This is an acute angle because it is the less than 90 degree, and it is a complementary angle if there are two angles. Okay, there are one more angle which is called supplementary angle. Can anybody tell? Yes. If you have this angle, the total is 180 degree, we call them supplementary angles. Okay, abhi is chapter mein aage aayega, abhi to sirf acute angle padh lo. Ab aa jaiye trigonometric ratios par. Acha, jab hum kabhi koi right angle banate hai na, right angle triangle, तो क्या होता है?
एक तो होता है हाइपोटेन्यूज, होता है ना, होता है एक, दूसरी जो दो साइड से उसको हम, एक को बोलते हैं बेस, एक को हम बोलते हैं परपेंडिकुलर। इन ए राइट एंगल ट्राइंगल वी हैव थ्री साइड्स, वन इज वी कॉल हाइपोटेन्यूज। क्या कहते हैं बच्चों? हाइपोटेन्यूज, सबको मालूम है। अब बात जो मैं बताना चाहता हूं वो ये है कि एक बेस है और एक परपेंडिकुलर है, विच वन इज द बेस। इफ आई टेक दिस एंगल, इफ आई टेक दिस एंगल थीटा, द साइड एडजेसेंट टू द एंगल विल बी, विल बी, बोलो जल्दी बोलो, विल बी वी कॉल बेस, एंड द साइड इन फ्रंट ऑफ दैट एंगल विल बी वी कॉल परपेंडिकुलर। तो छोटी सी एक यह बात आप याद कर लीजिए क्योंकि ये काम की चीज है। चलो अगर ऐसा है बच्चों, तो अगर ये वाला एंगल होता, हाँ ये वाला एंगल होता, इफ वी टेक दिस एंगल, नया बना रहा हूँ फिगर में, थोड़ा कंफ्यूजन ना हो इसके लिए। इफ वी टेक दिस थीटा, दिस इज अ थीटा, दिस इज, सपोज दिस इज ए बी एंड सी, व्हाट विल बी द बेस? बेस विल बी ए सी, एडजेसेंट टू द एंगल, उससे जुड़ी हुई, एंगल से जुड़ी हुई लाइन, और एंगल के सामने वाली लाइन परपेंडिकुलर। छोटा सा बात, छोटी सी बात को आप जरा रिमाइंड कर लें तो थोड़ा सा समझने में अपने को इजी रहेगा। तो यहां पर जरा आप सभी बच्चे देख लें एक बार, दिस इज योर साइड एडजेसेंट टू द एंगल, जिसको हम कहते हैं बेस। क्या कहते हैं? बेस। और इन फ्रंट ऑफ द अपोजिट, अपोजिट ऑफ दिस एंगल कॉल्ड परपेंडिकुलर। ओके, थोड़ा सा आ गया समझ में, चलें आगे। इसी में एग्जांपल दिया हुआ है, देखिए यहां जब एंगल ये सी हो गया तो इसको हम क्या बोलेंगे? बेस, और ये बन जाएगा परपेंडिकुलर। अब मैं सीधे सीधे आ रहा हूं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस पर। हाँ, नाम पढ़िए, पहला साइन, दूसरा कोसाइन, तीसरा टेंजेंट, चौथा कोजेकेंट, फिफ्थ सीकेंट, सेकेंट, एंड लास्ट वन इज द कोटेंजेंट। क्या है, अच्छा लगा सुनकर? थोड़ा अजीब लगा क्या? अजीब लगा। ओके, अपन इनका शॉर्ट फॉर्म याद रखेंगे, इसको बोलेंगे साइन, इसको बोलेंगे कोस, इसको बोलेंगे टेन, इसको बोलेंगे कोजेक, इसको बोलेंगे सेक, और इसको बोलेंगे कॉट। ठीक है, यहां तक गाड़ी बराबर? तो देर आर सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस, साइन थीटा, कोस थीटा, टेन थीटा, कोजेक थीटा, सेक थीटा, और कोट थीटा। अब ये क्या है? व्हाट इज दिस, व्हाट इज दिस? और हमें याद कैसे होगा, हम कैसे समझेंगे कि कौन सा साइन थीटा है, कौन सा कॉस थीटा है? हाउ टू रिमेंबर दिस? तो अब आ जाइए, मैं आपको बहुत बढ़िया चीज पढ़ाने जा रहा हूं, आ जाइए मेरे साथ। और नाउ आई वॉन्ट यू टू टेल अबाउट द फॉर्मूला। साइन थीटा इज इक्वल टू, फॉर्मूला, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस, परपेंडिकुलर अपॉन, मैंने आपको बढ़ा दिया परपेंडिकुलर कौन सा और बेस कौन सा और हाइपोटेन्यूस कौन सा, ठीक है, बार बार नहीं बताने की जरूरत है। आप केवल, मैं आपको फॉर्मूला याद करा रहा हूं, साइन थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस।
किसी को हिंदी में याद करना हो तो लंब अपॉन कर्ण, किसी को अगर हिंदी में भी याद करने की इच्छा हो हिंदी में भी कभी कभी टर्मिनोलॉजीज को दोनों लैंग्वेज में पढ़ना चाहिए तो कभी कभी याद करने में इजी रहता है ना। तो मैं इंग्लिश भी बता रहा हूँ हिंदी भी बता रहा हूँ। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस या लंब अपॉन कर्ण, परपेंडिकुलर को हिंदी में लंब कहते हैं, हाइपोटेन्यूस को कर्ण कहते हैं, ओके, और बेस को आधार कहते हैं, आधार। कोस थीटा है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस या आधार अपॉन कर्ण, टेन थीटा है परपेंडिकुलर अपॉन बेस या लंब अपॉन आधार। लेकिन याद कैसे रखें भाई, ये तो हमको याद नहीं होने वाला है, हमको कोई तरीका बताइए कि याद हो जाए। तो हमने छोटा सा एक पुराने जमाने का फार्मूला निकाला, सभी बच्चे यही फार्मूला पढ़ते आए। इंग्लिश वाले बच्चे याद करेंगे PBP अपॉन HHB, पंडित बद्री प्रसाद अपॉन हर हर बोले, पंडित बद्री प्रसाद अपॉन हर हर बोले। और हिंदी वाले याद कर सकते हैं लाल अपॉन कक्का। अब बताओ कौन, मेरे को फॉर्मूला याद करने की जरूरत ही नहीं है। साइन थीटा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस, कोस थीटा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस, टेन थीटा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। हिंदी में साइन थीटा लंब अपॉन कर्ण, कोस थीटा आधार अपॉन कर्ण, टेन थीटा लंब अपॉन आधार। आया मजा? तीनों चीजें समझ में आ गई क्या? साइन थीटा, कोस थीटा, टेन थीटा के फॉर्मूले हमने याद कर लिए। बोलिए जरा मेरे साथ, साइन थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। कोस थीटा बी बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, टेन थीटा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ये तो हो गए तीन। अब साइन का उल्टा है कोजेक, साइन का जो उल्टा अपोजिट है कोजेक, कोस का अपोजिट है सेक और टेन का अपोजिट है कोट। बस हो गया याद। तो कोस थीटा कोजेक थीटा इज इक्वल टू वन अपॉन साइन थीटा, साइन थीटा परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज, तो इसको उल्टा कर दो हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर, काम खत्म। सेक थीटा इज इक्वल टू वन अपॉन कोस थीटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ये हो गया हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस। और कोट थीटा इज इक्वल टू वन अपॉन टेन थीटा, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, उल्टा कर दो बेस अपॉन परपेंडिकुलर। सभी को याद हो गया, कुछ भी टफ नहीं है ना, कुछ भी टफ नहीं है। ये अब आपको इसमें ऐसे फॉर्मूला याद करने में थोड़ा डिफिकल्टी रहेगा ना, ये सबको याद करने में। तो मैंने आपको ऐसा टेक्निक बताया कि आपको जल्दी से याद हो गया। पंडित बद्री प्रसाद नीचे क्या है डिनोमिनेटर में, बोलिए हर हर बोले, और उधर कहते हैं लाल अपॉन कक्का। चलिए ये ट्रिग्नोमेट्री में सबसे पहले अपने इंडिया में भी आर्यभट्ट ने इसका इन्वेंशन किया था, हाँ साइन उन्होंने ही निकाला था, उसके बाद कोसाइन और ये भी आया। चलो यहाँ तक भी हमें कोई विशेष बात नहीं है। अब एक और बात आई है कि ट्रायंगल का जो साइड की जो लेंथ है वो चेंज होती जाए, मान लिया, लेकिन रेशियो अगर चेंज नहीं हो, रेशियो चेंज नहीं हो है ना, तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू भी चेंज नहीं होगी। बस इतना सा याद कर लीजिए, इतना सा याद कर लीजिए, लिखिए द वैल्यूज ऑफ द ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो ऑफ एन एंगल इज डू नॉट वेरी विद द लेंथ ऑफ द साइड्स ऑफ द ट्राइंगल इफ द एंगल रिमेन्स द सेम। एक छोटी सी बात और हमने सीखी कि एंगल सेम रहे और रेशियो अगर उनका साइड्स का सेम रहे तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू चेंज नहीं होगी। एक और चीज़ सीखने वाली है,
कभी आपको ऐसा लिखा हुआ है साइन ए स्क्वायर, तो इसको लिखने का तरीका है ये, ऐसे नहीं लिखना है, ऐसे लिखना है, ठीक है। फिर एक और बात, इसमें ये भी कहा है कि साइन ए अगर आपको कहा जाए या साइन थीटा कहा जाए तो वो साइन इंटू थीटा नहीं है, थीटा की साइन वाली वैल्यू है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, साइन इंटू मल्टीप्लीकेशन नहीं है। ओके, यहाँ तक भी याद हो गया। अब एक और चीज़ याद कर लो, साइन थीटा टेन कॉस थीटा टेन थीटा तो आपको याद हो गया, एक और फॉर्मूला याद कर लो, टेन थीटा इज इक्वल टू होता है साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा, और कोट थीटा इज इक्वल टू होता है कॉस थीटा, उल्टा कॉस थीटा अपॉन साइन थीटा। तो टेन थीटा इज इक्वल टू बोलो बोलो साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा, ये भी एक फॉर्मूला छोटा सा। अभी छोटे छोटे और फॉर्मूले आएंगे, अपन छोटे छोटे फॉर्मूले पढ़ते जाते हैं। एंड नाउ वी आर कमिंग टू द एग्जांपल नंबर वन। एक बात और हमको बताई गई है कि जब कभी हमारे पास कोई भी एक रेशियो आ जाए, कोई भी एक रेशियो आ जाए, मान लिया हमको दिया हुआ है साइन ए इज इक्वल टू 1/3, मान लिया हमको दिया हुआ है साइन ए इज इक्वल टू 1/3, 1 परपेंडिकुलर 3 हाइपोटेन्यूस, तो हमने इसको 1 को, इसको 1 को 1 के मान लें और 3 के मान लें, तो ये के ये 3 के, पाइथागोरस थ्योरम लगाया, ये बन गया ए बी इज इक्वल टू 2√2। अब अपने पास तीनों साइड आ गई, तीनों साइड आ गई, फिर आप कुछ भी निकालो, कोस थीटा निकालो सर, बोलिए सर बेस अपॉन पर हाइपोटेन्यूस, तो 2√2/3, सर बोलिए टेन थीटा, जल्दी बोलो 1/2√2, सब निकाल सकते हो ना, जिसकी आपकी इच्छा सब निकाल सकते हो। तो सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हम निकाल सकते हैं इफ यू नो वन रेशियो, इसीलिए यही क्वेश्चन करने के लिए अपन आ रहे हैं। एंड आ जाइए सीधे एग्जाम्पल नंबर वन पे, गिवन दैट टेन ए इज इक्वल टू 4/3, फाइंड द अदर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज ऑफ द एंगल ए। चलिए शुरू करेंगे, एक बार मैं आपको गाइड करूंगा। सबसे पहले एंगल ए की बात चल रही है, तो टेन दिया हुआ है, टेन थीटा इज इक्वल टू टेन ए इज इक्वल टू 4/3 परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो इसको अपने 4 को 4 के मान लेते हैं, इसको 3 को 3 के मान लेते हैं, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, हाइपोटेन्यूज निकालो पाइथागोरस थ्योरम से, निकालिए ये हो जाएगा 5k, हो गया, तो साइन ए हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस 4/5, कोस हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस 3/5, कोट उसका उल्टा हो जाएगा 10 का तो 3/4, कोजेक साइन का उल्टा हो जाएगा तो 5/4, सेक कोस का उल्टा हो जाएगा तो हो जाएगा 5/3। सारे बच्चे इस क्वेश्चन को जब फर्स्ट नंबर एग्जांपल है, एक बार ढंग से सारे बच्चे कर लीजिए, ये जो 5 एग्जाम्पल है मैं धीरे धीरे कराऊंगा आपको, लेकिन आपको बहुत समझते समझते करना है और ढंग से सॉल्व करना है। टेन ए हमें दिया हुआ है 4/3, लिखिए लेट परपेंडिकुलर, लिखिए क्या बी सी, परपेंडिकुलर बी सी बराबर 4k, बेस ए बी इज इक्वल टू 3k, पुट द पाइथागोरस थ्योरम, यू विल फाइंड ए सी इज इक्वल टू 5k, सो नाउ निकालिए साइन ए कोज ए के कोस ए से के और कोट ए। फर्स्ट क्वेश्चन, ये जिसको आ गया उसको आगे वाले क्वेश्चन भी जल्दी जल्दी आएंगे। If B and Q are acute angles such that the sine B is equal to sine Q, prove that the B is equal to Q. There are two triangles.
ए बी सी पी क्यू आर, बी एंड क्यू आर एक्यूट एंगल्स, साइन बी, साइन बी क्या होता है, साइन बी फॉर्मूला बोलो बोलो बोलो, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर ए सी, यस बच्चों हाइपोटेन्यूज ए बी, वेरी गुड, परपेंडिकुलर पी आर अपॉन पी क्यू, हाँ तो अब हमें दिया हुआ है साइन बी इज इक्वल टू साइन क्यू, तो ये हो गया ए सी अपॉन ए बी इज इक्वल टू पी क्यू अपॉन पी आर, इसको मैं लिख सकता हूँ ए सी अपॉन पी आर इज इक्वल टू ए बी अपॉन पी क्यू, लिख सकता हूँ क्या ए सी अपॉन पी आर, तो मेरा रेशियो कुछ सेम हो जाएगा, मैंने लिख दिया दोनों को, मान लिया मैंने के, फिर मैंने बी सी निकाला पाइथागोरस थ्योरम से और बी सी अपॉन क्यू आर किया, बी सी की वैल्यू रखी, क्यू आर की भी वैल्यू रखी, दोनों को भी के आ गया, तो मेरा फॉर्मूला ये आ गया रेशियो ए सी अपॉन पी आर इज इक्वल टू ए बी अपॉन पी क्यू इज इक्वल टू बी सी अपॉन क्यू आर, तो तीनों जो ट्राइंगल वो है एस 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 क्राइटेरिया से दिस इज दिस टू ट्राइंगल्स आर सिमिलर, सो एंगल बी इज इक्वल टू एंगल क्यू, कुछ समझ में आया, कुछ समझ में आया कि नहीं आया, नहीं आया चलो मेरे साथ करो, देर आर टू ट्राइंगल ए बी सी एंड बी क्यू आर, एंगल बी एंड एंगल क्यू, गिवन दैट साइन बी इज इक्वल टू साइन क्यू, इट मीन्स दैट ए सी अपॉन ए बी इज इक्वल टू पी क्यू, पी आर अपॉन पी क्यू, जरा इसको शिफ्टिंग किया ए सी अपॉन पी आर ए बी अपॉन पी क्यू के ज्यूम कर लिया, पाइथागोरस थ्योरम से ए बी और बी सी निकाला तो बी सी बराबर दिस, और पी क्यू आर से भी क्यू आर निकाल लिया, अब हमने बी सी अपॉन क्यू आर का रेशियो निकाला, क्योंकि दो साइड्स तो हो गई ना, एक ही साइड तो बच रही थी, इसको जरा सॉल्व किया, ये तो आपस में कट गया, ये बच गया के, इसका मतलब तीनों जो साइड्स है ना उनका रेशियो सेम होने से ट्राइंगल सिमिलर है तो एंगल भी सेम होगा, बस वेरी इजी। एग्जाम्पल नंबर थ्री, कॉन्सिडर ट्राइंगल ए बी सी राइट एंगल एट सी, व्हेन ए बी इज इक्वल टू 29, बी सी इज इक्वल टू 21, ए बी सी इज इक्वल टू थीटा, डिटरमाइन दिस दिस दिस, निकालो क्या दिया है, हाइपोटेन्यूज दिया हुआ है ए बी सी, क्योंकि हमको दिया है बी राइट एंगल, क्या है ना दिया है ना राइट एंगल एट सी, ओके राइट एंगल एट सी दिया हुआ है, ट्राइंगल बनाते वक्त गलती मत करना, साफ साफ बताना, क्योंकि इन्होंने कहा है एंगल सी राइट एंगल है, बच्चे यहां ही गलती कर देते, राइट एंगल पहले पकड़ो उसके बाद हमें मालूम चल जाएगा ये सी है, तो ये हो जाएगा ए बी सी, और ये मैंने एंगल दिया एक्यूट एंगल, तो ये मेरे को ए बी दिया हुआ है 29 और बेस हो गया मेरे लिए ये, तो परपेंडिकुलर मुझे निकालना है, मैंने पाइथागोरस से निकाला ए सी, यहां आ गया परपेंडिकुलर 20 आ गया मेरे पास, तीनों साइड की वैल्यू आ गई, क्या करना है अब निकालना है आपको कोस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा, कोस थीटा बोलिए बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज 21 अपॉन 29, यस, और ये परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है सॉल्व कीजिए जरा इसको, सॉल्व कीजिए सिंप्लीफाई कीजिए, सेम आ गया आंसर आ गया 1, आंसर आ गया 1, सेकेंड भी कीजिए कोस स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा, अगेन जरा इसको एलसीएम ले लिया 29 सॉल्व करना सीखो, ए ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इजिकल टू ए प्लस बी ए माइनस बी, बहुत ईजी हो जाता है ना, अदरवाइज तो टाइम लगेगा, क्वेश्चन सारे सॉल्व इसीलिए करवाता हूं मैं, क्योंकि अगर मान लिया आपने सॉल्व नहीं किया तो आप क्या करोगे, यहां पे आके बैठ जाओगे कि सर ये तो क्या करें, इतना सारा स्क्वायर कहाँ से निकालें,
21 का स्क्वायर निकालो, फिर 20 का स्क्वायर निकालो, फिर दोनों को माइनस करो, ये तो बड़ा गड़बड़ है। लेकिन जो बच्चा प्रैक्टिस करेगा उसको जल्दी से आ जाएगा। आंसर आ गया जल्दी से, 41/841 आ गया। यस, एग्जाम्पल नंबर 4 करेंगे। राइट एंगल ट्राइंगल ए बी सी, इफ 10A = 1, 10A = 1, ए बी सी दिया हुआ है और ये मेरा 10A है, हाँ 10A, इसका मतलब ये मेरा परपेंडिकुलर बी सी है, तो बी सी अपॉन ए बी, बस यही सीखने वाली बात। तो क्या हुआ, 10A, 10A = 1 दिया हुआ है, तो बी सी अपॉन ए बी इज इक्वल टू हो गया 1, क्या हो गया 1, तो बी सी इज इक्वल टू हो गया ए बी इज इक्वल टू, मैंने मान लिया K, तो दोनों तो हो गया सेम K और K, फिर मैंने लगाया पाइथागोरस थ्योरम, ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू बी सी स्क्वायर ए बी स्क्वायर, तो K स्क्वायर प्लस K स्क्वायर, ये हो गया K, 2K स्क्वायर को मैंने लिखा K√2, तो मेरा हाइपोटेन्यूस आ गया K√2। अब क्या निकालना है, अब क्या निकालना है भाई, अब निकालना है मेरे को 2 sin A cos A को इज इक्वल टू 1 प्रूव करना है। साइन ए क्या होगा, साइन ए परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस 1/√, कोस ए बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस, दोनों निकला 2 sin A cos A 2 × this, ये दोनों मिलके हो गया 2/√, आंसर आ गया 1। यस वेरीफाइड, प्रूव्ड, सिंपल क्वेश्चन, सभी बच्चे समझ के इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व करेंगे, कोई भी बैठा नहीं रहेगा। अगर कहीं गाड़ी अटक रही है, वीडियो पॉज कर दीजिए और एक बार दो बार तीन बार ट्राई कीजिए, वीडियो को रन कीजिए वापस से, लेकिन समझ के करना है। चलिए एग्जाम्पल नंबर 5, इन ट्राइंगल OPQ, राइट एंगल एट P, OP = 7, OP = 7 दिया हुआ है और OQ - PQ, अच्छा इन्होंने क्या दिया है, OQ - PQ = 1 दे रखा है। फाइंड करना है साइन Q और कॉस Q की वैल्यू, वाह भाई वाह, कॉस Q ये वाला थीटा है। सबसे पहले तो हमको तीनों साइड्स निकालनी है, कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे बताओ, बताओ। ये मेरा ट्राइंगल, मुझे OP दिया हुआ है 7 और OQ - PQ 1 दिया हुआ है, इसका मतलब OQ = 1 + PQ, ओके यस, फॉर्मूला लगाओ पाइथागोरस, OQ² = OP² + PQ², OQ की जगह रख दीजिए 1 + PQ रख दीजिए, सॉल्व करो, करिए सॉल्व, इसका होल स्क्वायर खोलिए, इससे ये कटेगा 2PQ = 48, PQ आ गया बताओ 25, तो फिर ये कितना आ गया भैया, PQ 25 है तो OQ आ गया कितना 25, 24 आया PQ, तो OQ आ गया 25, ये आ गया 7, तीनों साइड मिल गई। अब क्या निकालना है, अब निकालना है साइन Q और कोस Q, साइन Q और कोस Q, कोस Q, तो ये मेरा बेस कौन सा है बताओ, जल्दी बोलो, विच वन इज द बेस, बेस बोलो बच्चों, बेस इज इक्वल टू QP इज इक्वल टू 24 और परपेंडिकुलर बोलो बच्चों, ये हो रहा है OP = 7, साइन Q परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, क्या बोलो जल्दी, 7/25 आ गया कि नहीं आया, आया कि नहीं आया, कॉस Q बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज 24/25, सभी बच्चे कर लीजिए
किसी को कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए, ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं, एक बार आप कर लोगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। आज अपन ने क्या क्या पढ़ लिया, साइन कॉस टेन, कॉस एक्स है कॉट, हैं ये पढ़ लिया, साइन थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, याद कर लिया, टेन थीटा इज इक्वल टू साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा याद कर लिया, कोजेक थीटा साइन थीटा का उल्टा होता है वन अपॉन साइन थीटा, सेक थीटा कॉस का उल्टा वन अपॉन कॉस थीटा, कोट थीटा टेन का उल्टा होता है वन अपॉन टेन थीटा। थीटा क्या है, कोई भी एंगल, ये ग्रीक वर्ड है। चलिए जब आप इतना जानते हो तो एक्सरसाइज 8.1 के सारे क्वेश्चन कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। एक्सरसाइज 8.1 ऑल क्वेश्चंस विदाउट माय सपोर्ट करोगे, करो अच्छी बात है, उसकी वीडियो को पॉज कर दो और उसके बाद सारे क्वेश्चन करने के बाद वीडियो रन करना है ना। चलो इन ए बी सी ट्राइंगल ए राइट एंगल एट बी, ए बी इज इक्वल टू 24, बी सी इज इक्वल टू 7, साइन ए कोस ए साइन सी कोस सी निकालना। इस क्वेश्चन को जिसने कर लिया उसको मान लीजिए शुरू का जितना भी सब समझ में आ गया। क्या दिया हुआ है, ए बी और बी सी दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, ए बी और दिया हुआ है बी सी, और हमें कहा गया है राइट एंगल कहाँ है, बी पे, ये ध्यान रखो राइट एंगल बी पे, ये ध्यान रखो। अब हमें लगाना है पाइथागोरस, ए सी स्क्वायर निकाल लीजिए, 25 आ गया। अब क्या निकालना है, अब है बात, यहां तक तो सभी को आता है, साइन ए, साइन ए ये साइन है, बेस मालूम है, पर परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज साइन ए 7/25, कोस ए 24/25, यही पूछा है ना, यही पूछा है ना। अब मामला यहां नहीं, अब गाड़ी शुरू होती है, यहां तक तो सबको आता है, अब पूछ रहा है साइन सी, उल्टा किया इसने, साइन सी करते ही बेस चेंज हो गया, परपेंडिकुलर ये बन गया, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज बोलो, साइन सी इज इक्वल टू 24/25 और कॉस सी इज इक्वल टू हो गया 7/20, आया क्या, सभी के आंसर आया क्या, पहला क्वेश्चन अच्छा लगा, सभी लोग कर लो, इजी इजी क्वेश्चंस, मज़ेदार क्वेश्चंस। चलिए फिगर नंबर 8.3 आपको निकालना है, टेन पी माइनस कोट आर, हाँ क्वेश्चन नंबर 2, नेक्स्ट क्लास में हम क्वेश्चन नंबर 2 से शुरू करेंगे।